कुत्ता 2 साल से भूखा है। 2 साल से भूखा तभी था। इसकी मालकिन इसे खाने के लिए बुलाती है। तब तो वो खुश हो जाएगा। खाना पाकर कुत्ता खुशी से नाचने लगता है, इसकी खुशी। लेकिन खाने में मूली गाजर देखकर छी, और जल्दी कैसा जल्दी से है? सब्जी को फेंकने लगता है। अंदर कुत्ते को डॉग फूड मिलता है, लेकिन जैसे ही खाता है नहीं तरुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। ये टमाटर का सूप था। कुत्ता गला फाड़ कर रोने लगता है। मारो मारो मुझे। इस साले का दिमाग ही हिल जाता है और इसे हर चीज में मीट दिखाई पड़ता है। तभी एक गाड़ी से असली मीट गिरता है। कुत्ते को लगता है कि उसे भूख की वजह से मीट दिख रहा है। हम संतोष पागल नहीं। लेकिन तभी ये छोटा कुत्ता आकर इसको भी लेकर चला जाता है।